स्ट्रेट सीधा फिसल के गिर गया तो ऐसा हाथ है ना ऐसा पटक गया अच्छे दर्द चालू हो गया। मैं खुद बोलता ये दर्द तो कुछ भी नहीं मेरे सामने था, मैं ऐसा ही चल सकता था। अभी ये दर्द नहीं मैं सह सकता, यानी मैं बोलता हूँ ना बच्चे के जैसा मेरा हालत हो गया है। खाली ओपन बोलता है ना, ओपन आदमी एक आदमी बना के छोड़ दिया है। जोर निकल गया। जोर कुछ भी नहीं अंकल, जोर ही नहीं कुछ। जोर बोले तो कुछ जोर नहीं है अभी। वो गोलियों में डायबिटीज की भी गोली है। एक दो तीन 5 गोली तो डायबिटीज की है, 5 गोली डायबिटीज की, 2 कोलेस्ट्रॉल की और एक 2 नहीं 1 कोलेस्ट्रॉल की और 2 बीपी की। कैमरा दूसरे लाने पड़ेगा लेकिन मोबाइल में भी बन रहा है